बैक टू माय चैनल लवर बॉय देव। आज तो मेरा पूरा दिन ही भाई रील्स बनाना पड़ेगा क्योंकि इधर का लोकेशन और मेरे साथ मेरा भाई आए हैं वीडियो कर देने के लिए। आज का वीडियो तो सब वीडियो तो रील्स में ज़रूर आ जाएगा, लेकिन 2 दिन टाइम लग जाएगा एडिट करने के लिए। वीडियो काटने के बाद तो भाई मुझे ही एडिट करना पड़ता है, इसके प्रॉब्लम। तो चलो ज़्यादा टाइम नहीं लेके रील्स बनाते हैं। আস্তে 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 फ्लूइड में जब आवाज़ का ही प्रेशर नहीं होगा तो किसी को महसूस नहीं होगा फ्लूइड जा रहा है। भाई साउंड बहुत दे दिया भाई साउंड, टाच भी नहीं कर सकते भाई, बहुत हीट हो गया गाड़ी। और गाड़ी का इंजन में तो भाई टाच भी नहीं कर सकते भाई, बहुत गर्म लग रहा है मुझे। दूसरा बात, मेरा भाई तो ठीक से कैमरा आज भूल कर दिया, बहुत गलती कर दिया कैमरा पकड़ने के लिए।